Hi, the topic is Hamiltonian cycle. Here I will use the backtracking approach to solve this Hamiltonian cycle problem. In this video, I will discuss first, I'll give you the brief introduction about the problem definition of Hamiltonian cycle. Then we will see how the backtracking approach will use to solve this Hamiltonian cycle problem. And finally, we will have an algorithm. I will trace it out and show you how the backtracking approach is useful to solve this problem. Okay, so I'm going to start from the problem definition. What is a Hamiltonian cycle? If suppose that there is a graph given to you, in that graph you need to find out one starting vertex, starting node. From that node you have to visit all the vertices of given graph exactly once and return back to the starting point. If you are able to do this, definitely there would be a cycle, and that cycle is known as the Hamiltonian cycle. So what is our objective? Our objective is to check whether Hamiltonian cycle is present in given graph or not. If it is present, then how many number of cycles are there? Before going to do this, we need to check two conditions. First condition, is there given graph is directed or non-directed? Because in both the scenario, the solution will be little bit different. And the second most important thing that we need to check, that is given graph is connected or not. If a given graph is not connected, then definitely cycle will not be there in non-connected graph. So that's why there is no need to check the Hamiltonian cycle over there. Important notice here, Hamiltonian cycle is a NP-hard problem. Actually, on the basis of the execution time of any given problem, we have divided this problem into two different class, either in NP hard class or NP complete class. Actually, here I'm not going to give you the complete introduction about the NP hard and NP complete, but give you a little bit idea. Any problem which is going to be solved in polynomial time, that will come under the NP complete class, and problem which is going to be solved in exponential time, that will come in the class of NP hard. Hamiltonian cycle is having exponential time for the execution, that's why it will come into the NP hard class. Okay, fine, let's take the example and check. Is there any Hamiltonian cycle in given graph or not? If it is there, then how many cycles are there? Okay, here in that graph, I'll do one assumption, like our starting point is 1. So if we are here at a starting point 1, so what we can do, we need to visit all the vertices. Okay, let's start. So what I can do from 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, we have visited all the vertices, first condition satisfied. The second condition, if we have visited all the vertices, from the last node, we must have a path from last node to starting vertex again. As we have started from the 1 and last node is 5, there must be a path from 5 to 1. Is there that path? Yes, of course, 5 to 1 path is there. That's why I can say that, yes, of course, this is a Hamiltonian cycle. Is there any other one? We can check it out, 1 to 2, 2 to 5, 5 to 4, 4 to 3 and 3 to 1. Of course, one more cycle is there. So there can be one more than one possible cycle, a Hamiltonian cycle in given graph. Okay, you can see here two questions I have written over here. Okay, so let's suppose we have already generated this much of Hamiltonian cycle in given graph. 1, 2, 3, 4, 5, 1 first. 1, 2, 4, 5, 3, 1 second, 1, 3, 2, 4, 5, 1 next, something like that. Okay, one more new cycle I am going to form, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, 5 to 1, 1 to 2. Is that a new cycle? Question comes. Think about that. I will tell you, no, it's not a new cycle. Why? Because you please compare this one with the first one. In first one, we have path from 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, 5 to 1. Here we have path from 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, 5 to 1 and 1 to 2. What is the difference between them? In first one, we have started from the node 1 and here we are going to start from the node 2. But rest of the path is same, like 2, 3, 4, 5, 1. Here also we have 2, 3, 4, 5, 1. That's why both are the similar. Please take care of that. We should not have a duplicate
cycle or duplicate path or duplicate Hamiltonian cycle in any graph. Okay, let's go through with the second one question. Okay, one more path I'm going to check out in this graph. Okay, if suppose that I'm going to start from 1, then 1 to 2, 2 to 3, 3 to 5. Now, we are here at 5. We have two options. Either we can go in the side of 1 or we can go in the side of 4. If we want to create the Hamiltonian cycle, definitely we'll choose the 4. Then 5 to 4 path will be there. So now the first condition satisfied. All the vertices has been covered or visited exactly once. Now, second condition. From that last node, we must have a direct path from last node to starting vertex. Is there direct path from 4 to 1? No, there is no direct path from 4 to 1. That's why it is not the part of Hamiltonian cycle. So if I'll conclude, so I can say that what is the problem? Problem is to find out the Hamiltonian cycle. If it is there, then how many number of cycle is there? And the second important thing we got to know, duplicacy is not allowed. Okay, two more examples I can show you over here. In first example, you can see 5 is a junction point. In that graph, before going to discuss anything, just try to find out the Hamiltonian cycle. And let's suppose start from the vertex 1. So I'm going to start from 1, then 1 to 2, 2 to 5, 5 to 4, then 4 to 3. Okay, now we have visited all the vertices. First condition is satisfied. What about second one? Then if we are here at 3, then definitely we must have a direct path from 3 to 1. Is there a direct path from 3 to 1? No, there is no direct path from 3 to 1. So we can conclude that if any graph having articulation point means what? Junction point. Like 5 is a junction point over here, we can say that it is an articulation point. If any graph having articulation point, then it would not be a, you know, it would not generate the Hamiltonian cycle. Okay, come into the another one graph. If any graph having pendant vertex, then what happening? Please check out, start from the vertex 1, then 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, and 4 to 5. Now we are here at 5, first condition satisfied, all the vertices has been covered. If we have already visited all the vertices exactly once, then we need to go back to the starting vertex. Is there direct path from 5 to 1? No, there is no direct path from 5 to 1. So we can say that if any graph having pendant vertex, then it would also not generate the Hamiltonian cycle. Fine. So, as I told you, Hamiltonian cycle is going to be solved by, it comes under the backtracking approach. And backtracking approach use the state space tree for generation the problem solution. It follows the depth first search. It means first we'll create the depth, then we'll go for the next depth. Okay, you please, here I have given you one graph over here. In that graph, we have 5 nodes. Okay, and by using this graph, we'll generate this state space tree and we'll generate all the possible solutions. Okay, let's start from the vertex 1. Okay, if we are going to start from the vertex 1, we have 3 possibilities. Either we can go through with the 2, 3 or 5, follow the order. So definitely we'll go through with the 1 to 2. In the state space tree also, you have the direct path from in one depth 1 to 2. Then if you are here at 2, 2 option, 3 to 5, then you will choose the one, follow the order 2 to 3. So please go through with the state space tree, 2 to 3 path is there. If you are here at 3, 2 option, 4 and 5, you will choose 4, then 3 to 4 direct path is there. If you are here at 4, only one option left, that is 5. So from 4 to 5, one depth you have created, that is A. I have mentioned already A over here, one depth you have created. Now, first condition satisfied, you have visited all the vertices exactly once. Now, are you able to go back to the starting vertex 1 from 5? You please go through with the graph. You check, is there any direct path from 5 to 1? Yes, of course it is there. That's why I can say that it is a Hamiltonian cycle. And you can see here we have I have given the one right mark over here. It means it has been selected. Got it? So that is the way through which we can generate the state space tree. But as we know that backtracking concept is there, then another possible solution how we will generate. Now we are here at 5. So if we want to generate another solution, we have to backtrack. So if we are here at 5, then we will backtrack and we'll go up to 4, node number 4.
Is there any other possibility from node number 4? No, definitely there is no other possibility from node number 4. We'll backtrack and we'll reach at the node number 3. Is there any other possibility from node number 3? Definitely there is another possibility from node number 3. We can go through with the 5 also. So from 3 to 5 path is there. Once we will reach at 5, is there any other possibility? Yes, of course, one possibility is there. From 5 to 4 we can go. From 5 to 4 path we have generated. Now we have visited all the vertices exactly once. It means we have satisfied our first condition. Now we'll check the second condition. We are here at 4. Is there direct path from 4 to 1? Because 1 is our static vertex. Please go through with the graph. We can see over here there is no direct path from 4 to 1 in given graph. That's why it will not get select. You can see in B, cross symbol is there. It means it is not going to be a solution. If it is not going to be a solution, we have to backtrack. So what we'll do, from 4 to 5 we'll backtrack, 5 to 3 we will backtrack, and then once again, is there any other possibility from 3? No, there is no other possibility. We'll backtrack to go and we'll reach at the second number node. If we'll reach in the second number node, already 1 and 2 visited, then from second, is there any other option? Yes, you can say that 4 and 5 node is there, but 2 to 4 path is not there in our graph. So that's why 2 to 4 is not a possibility. 2 to 5 can be a possibility. So 2 to 5 is, you can check out in our state space, 2 to 5 path is there. If you are here at 5, definitely 2 more possibility. From till now you have visited only 1, 2 and 5. So 2 option, 3 and 4, because 5 to 3 path is also, 5 to 4 path is also. You will use by you will follow the order, so 5 to 3 path you will generate. If you have you are at 3, so from third node you have only one possibility. You can go through with the fourth node, so from 3 to 4 path is there. Now you have visited all the vertices. Second condition, is there any direct path from 4 to 1? No, there is no direct path from 4 to 1, so you can check out cross symbol is here at C also. You will backtrack. Go back to 4 to 3, then 3 to 5. You are here at 5, then once again you will check out, is there any other possibility from 5? You have, yes, of course, one more possibility, 5 to 4 you can go. So if you are coming from 5 to 4, then if you are here at 4, is there any other possibility? Yes, of course, till now only 1, 2, 5 and 4 has been visited. That's why one more possibility, 5, 4 to 3 you can visit. If you are visiting from 4 to 3, now you have visited all the vertices exactly once first condition has been satisfied. Now you check out, is there any path from 3 to 1? No, yes, of course, I'm sorry. There is a path from 3 to 1. So that's why I can say that this is also a Hamiltonian cycle. 1 to 2, 2 to 5, 5 to 4 and 4 to 3. That's why right symbol is here in point D. In the similar manner, you can generate the whole state space tree. So now here in that portion, rest of the portion, you are going to see arrays are here. In first array that is representing to the A, second array representing to B, something like that, A, B, C, D, E, F, G, H. This is for the, identification only. I can tell you which depth it is going to be followed. A is following the depth of 1, 2, 3, 4 and 5. B is following the depth of 1, 2, 3, 5, 4. Similarly, C is following the depth of 1, 2, 5, 3, 4, something like that. Okay, what are these arrays? Actually, by solving our problem by using the computer, by using the algorithm, we'll take the array X. In that, that array size will be in compared to something like similar to the number of vertices we have in our graph. Then we will put the values in this array in such a way, like once we will print this array, we'll get the Hamiltonian cycle path. Like suppose that in A array, if suppose that you're going through, so first value is 1, second value is 2, then 3, then 4 and then 5. You are here at 5 and from A you are getting the Hamiltonian cycle, then that array will get print and you will get the path. 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4 and 4 to 5. If you will go through with the B1, then second one array, you can see the path is 1 to 2, 2 to 3, 3 to 5 and 5 to 4. The similar value is stored in the array itself. But from last fourth node, you cannot directly reach into the node 1. That's why it is not get selected. It means it will not get printed. Similarly, D will get print.
then f will print and l will print, but rest of the arrays will not get print. Here we will use this array to solve our problem. Okay, let's go and we'll do it. So here I have given the same example. You can check out this graph. 5 nodes are there. So for first, what we need to do, we need to create the adjacency matrix in such a way, if there is a direct connection between any node, then one value will be there. If there is no direct connection, then 0 will be there. There is no self loop, that's why all the diagonal values are 0. Like 1 to 2 path is there, that's why first row and second column values 1. But 1 to 4 path is not there, is like first row and fourth column value is 0. Here, as I told you, we will take one array X in which we'll have the we can store the 5 values. This 5 is nothing but the number of vertices. Okay, initially this array does not contain anything, that's why all values are 0. Now the initial condition, before going to start to find out the Hamiltonian cycle, we need to set one initial condition. See, as I told you, graph do not have any starting point. Tree can have it have a designated node, but graph do not have any starting point. So that's why we need to choose any one node as a starting point. So in our graph, we are always choosing the node 1 as a starting point. That's why in this array at first position, I have written the value 1. That 1 represent to the node 1. It means that is the starting point. Rest of the values are 0. So now what we need to do, in rest of the places where we have value 0, we need to put the value of path that we are going to follow to get the Hamiltonian cycle. So as we can see that we have started from node 1, so that's why here node 1 in a cycle it is going to be created. चलिए आगे चलते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और अच्छे से समझाने का प्रयास करता हूं मैं आपको कि अब मेन लॉजिक स्टार्ट हो रहा है. अच्छे से समझना होगा अपन को, जो हमारा एरे है, जो इस गिवन एरे में वैल्यूज हैं, जो अभी इनिशियली 0 है, ये वैल्यूज 0 1 2 3 4 5 तक जाएंगी. 5 इसलिए क्योंकि मैक्सिमम वर्टेक्स हमारे पास कितने हैं, 5 है. और रिपीटेशन फिर जब 5 ये हो चुकी होगी, क्योंकि ये एक बार तो आपको एक पाथ निकाल के दे देगी कि हाँ भाई हमारे पांचों वर्टेक्स आ गए और हमारा एक पाथ हो गया. जब आपको अनदर दूसरा पाथ ढूंढना होगा और सेम एरे का आप यूज़ करोगे, तो ये वर्टेक्स फिर से, ये वैल्यूज फिर से आपकी 0 से स्टार्ट हो जाएंगी. यानी जो ऑर्डर चलेगा 0 1 2 3 4 5, फिर वंस अगेन 0 1 2 3 4 5 और इस तरीके से आगे चलता जाएगा. तो देखिए प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे. ये हमारे पास एरे था और एरे में हमने पहले ही पहली वैल्यू को 1 सेट कर रखा था. अब दूसरी पोजीशन पे 0 था. अब ये जो 0 पोजीशन है, यहाँ पे वैल्यूज कौन कौन सी आ सकती हैं? 0 तो डेफिनेटली कोई वर्टेक्स है ही नहीं हमारे ग्राफ में, तो ये वैल्यू हमको इंक्रीमेंट करनी पड़ेगी. एवरी टाइम ये 1 से इंक्रीमेंट होगी. तो सबसे पहले हम पहली वैल्यू को इंक्रीमेंट करते हैं. तो इस 0 की जगह पे पहला इंक्रीमेंट हुआ तो 1 आ गया. लेकिन हमने एक कंडीशन पुट कर रखी है कि कोई भी वर्टेक्स जो ऑलरेडी विजिट हो चुका होगा वो दोबारा विजिट नहीं होगा. तो चूंकि ऑलरेडी 1 विजिट हो चुका था, तो दैट्स व्हाई यहां 1 तो पॉसिबल नहीं, तो फिर से इंक्रीमेंट होगा और ये वैल्यू हो जाएगी 2. यस ऑफ कोर्स 2 पॉसिबल है. जब 2 पॉसिबल है, इंक्रीमेंट होकर 2 हो गई, तो अब हमको यहाँ पे एक कंडीशन और चेक करनी है. क्या 1 से 2 पाथ एग्जिस्ट करता है कि नहीं, क्योंकि हमारे एरे में दो वैल्यूज हो गई 1 से 2, 1 एंड 2, तो दैट्स व्हाई 1 टू 2 पाथ एग्जिस्ट भी करना चाहिए. इसके लिए मैंने यहाँ पे एडजेंसी मैट्रिक्स ऑलरेडी गिवन है कि फर्स्ट रो के सेकंड कॉलम में वैल्यू अगर पाथ एग्जिस्ट करता है तो वैल्यू 1 होनी चाहिए, और अगर पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है तो वैल्यू 0 होनी चाहिए. देखिए पाथ एग्जिस्ट करता है, इसलिए यहाँ पे वैल्यू 1 है, और अगर वैल्यू 1 है, पाथ एग्जिस्ट करता है, तो वी कैन कंसीडर इट. तो आपने देखा कि यहाँ पे हमारे ग्राफ में 1 से 2 को एड ऑन हो गया, 1 एंड 2 के बीच में पाथ क्रिएट हो गया. ठीक है, नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं. तो ठीक है, पहली दो पोजीशन फिल्ड हो गई हैं, अगली पोजीशन पे चलते हैं. अगली पोजीशन पे वैल्यू 0 थी, इंक्रीमेंट होकर सबसे पहले 1 होगी. तो हम 1 को चेक करेंगे कि ऑलरेडी 1 तो नहीं है कहीं हमारे, ऑलरेडी हमने सेलेक्ट तो नहीं किया हुआ है. 1 ऑलरेडी सेलेक्टेड था, तो फिर से वैल्यू इंक्रीमेंट होकर 2 हो जाएगी. फिर हम चेक करेंगे कि हाँ 2 ऑलरेडी सेलेक्टेड तो नहीं है, 2 भी ऑलरेडी सेलेक्टेड है, तो फिर से इंक्रीमेंट होकर वैल्यू हो जाएगी 3. हमने देखा कि यस 3 आ गई, तो डेफिनेटली 2 टू 3 पाथ एग्जिस्ट करना चाहिए. वैसे तो चेकिंग होनी चाहिए कि 1 टू 2 और 2 टू 3 पाथ होना चाहिए, लेकिन 1 टू 2 तो ऑलरेडी हमने चेक कर रखा है, इसलिए हम केवल चेक करेंगे क्या 2 टू 3 पाथ एग्जिस्ट करता है. इसके लिए हम अपनी एडजेंसी मैट्रिक्स देखेंगे कि सेकंड रो के थर्ड कॉलम की वैल्यू 1 होनी चाहिए. हमने देखा सेकंड रो के थर्ड कॉलम की वैल्यू ऑफकोर्स 1 है, इट मीन्स पाथ एग्जिस्ट करता है, वी कैन कंसिडर 3. और हमने ये देखिए आपके ग्राफ में भी 1 से 2 एंड 2 से 3 को एड ऑन कर दिया.
नेक्स्ट कवर करते हैं अपन, और थ्री फील्ड्स आपकी फिल हो चुकी हैं, फोर्थ फील्ड पे आते हैं। जैसा मैंने आपसे बात की, जीरो है तो पहले इंक्रीमेंट होगा, वन होगा, वन को चेक करेंगे, ऑलरेडी प्रेजेंट तो नहीं है, वन ऑलरेडी प्रेजेंट है तो दैट्स वाई फिर हम उसको इंक्रीमेंट करके टू करेंगे, टू भी ऑलरेडी प्रेजेंट है, इंक्रीमेंट करके थ्री करेंगे, थ्री भी ऑलरेडी प्रेजेंट है, इंक्रीमेंट करके फोर करेंगे। ओके, फोर प्रेजेंट नहीं था तो हमको चेक करना है क्या थ्री टू फोर पाथ एग्जिस्ट करता है। एमरजेंसी मैट्रिक्स में देखिए क्या थ्री टू फोर में जो वैल्यू है वन है कि नहीं है। हमने देखा थ्री टू फोर में वैल्यू वन है, इट मीन्स ये पाथ एग्जिस्ट करता है। तो दैट्स वाई वन टू टू, टू टू थ्री और थ्री टू फोर के लिए हम पाथ जनरेट, यहाँ पे हमने ग्राफ भी हमने उसका क्रिएट कर दिया। लास्ट पॉइंट बचा हुआ है तो अब लास्ट वाली पोजीशन पे वन सेकेंड वैल्यू इंक्रीमेंट होगी। अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे कि वन टू थ्री फोर ऑलरेडी वेस्टेड है तो इनमें से कोई भी वैल्यू यहाँ नहीं आ सकती, तो यहाँ पे क्या आएगी लास्ट में वैल्यू फाइव आएगी। हमें चेक करना है क्या फोर टू फाइव पाथ एग्जिस्ट करता है, यानी फोर्थ रो के फिफ्थ कॉलम की वैल्यू वन होनी चाहिए। हाँ है, बिल्कुल है, तो दैट्स हम इसको ऐड कर देंगे। तो वन टू टू, टू टू थ्री, थ्री टू फोर एंड फोर टू फाइव, हमारा ये पहली डेप्थ क्रिएट हो गई। डेप्थ क्रिएट हुई है, अभी हैमिल्टोनियन साइकिल की बात हमने नहीं की। अब जब हमने सारे नोड को एग्जैक्टली वंस विजिट कर लिया तो हमें ये भी चेक करना है एट लास्ट कि क्या फाइव टू वन पाथ एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। अगर फाइव टू वन पाथ डायरेक्ट पाथ एग्जिस्ट करता है तभी तो हम इसको हैमिल्टोनियन साइकिल मान सकते हैं। हमने देखा हमारी एडजेंसी मैट्रिक्स में फिफ्थ रो के फर्स्ट कॉलम की वैल्यू क्या वन है, येस ऑफ कोर्स वन है, इट मीन्स देर इज अ डायरेक्ट पाथ फ्रॉम फाइव टू वन, इट मीन्स आई कैन से दैट दिस इज द हैमिल्टोनियन साइकिल। और अगर ये हैमिल्टोनियन साइकिल है तो हमारे एक्स एरे को हम प्रिंट करा देंगे और प्रिंट करने पे हमें वैल्यू मिलेगी वन टू थ्री फोर फाइव, जो कि ये रिप्रेजेंट करेगी कि जो पाथ है हैमिल्टोनियन साइकिल का वो वन से टू, टू से थ्री और थ्री से फोर और फोर से फाइव है। आई थिंक यू अंडरस्टूड एवरीथिंग। अब ये तो हुई पहली साइकिल की बात, अब हम देखते हैं कि सेम लॉजिक का यूज़ करके हम अनदर साइकिल, यानी जो ऑल पॉसिबल साइकिल है वो कैसे जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में मैंने आपको यहाँ पे एल्गोरिथम लिखी हुई है, बेटर होगा कि इस एल्गोरिथम को मैं प्रॉब्लम सॉल्व करता जाऊँ और साथ में उसके पैरेलल एक्सप्लेन करता जाऊँ, तो आप इस एल्गोरिथम को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाओगे। तो यहाँ पे मैं आता हूँ नेक्स्ट वर्टेक्स को, थोड़ा सा एक रफली आइडिया देता हूँ कि जब भी हम कोई एक वर्टेक्स सेलेक्ट करेंगे तो उसका जो नेक्स्ट वर्टेक्स होगा, अब जैसे हम वन पे थे, अगर यहाँ पे हम देखते हैं तो अगर हम हमारे ग्राफ में, मैं ग्राफ पे आ जाता हूँ सबसे पहले, ठीक है ये ग्राफ है, ओके। जब हम वन पे थे तो हमारा जो नेक्स्ट वर्टेक्स था वो टू भी हो सकता था, थ्री भी हो सकता था और फाइव भी हो सकता था। तो वन बाई वन हम सारे वर्टेक्स को एक एक करके एक बार पिक करेंगे, तो नेक्स्ट वर्टेक्स या तो टू होगा या तो थ्री होगा या तो फाइव होगा। चलिए चलते हैं आगे। तो ये जो नेक्स्ट वर्टेक्स है उसका सिलेक्शन होगा। सबसे पहले जो मॉड वाली कंडीशन यहाँ पे आप देख रहे हो, ये मॉड वाली कंडीशन वही है जो मैंने अभी आपसे कहा कि यहाँ जो मॉड है उसका जो पर्पज़ है वो पर्पज़ यही है कि मॉड की वैल्यू वहाँ एन प्लस वन लिखी हुई है। अभी मैं चल के आपके वापस दिखाऊंगा, एन की वैल्यू यहाँ फाइव है चूंकि नंबर ऑफ वर्टेक्स, और वन प्लस वन सिक्स हो गया। तो जब आप हर बार किसी वर्टेक्स को, यानी कि वन को, टू को, थ्री को या फोर को या फाइव को मॉड ऑपरेशन सिक्स के साथ परफॉर्म करोगे तो आपको वैल्यू एवरी टाइम जीरो वन टू थ्री फोर फाइव, जीरो वन टू थ्री फोर फाइव, यही वैल्यू बार बार जनरेट होती रहेगी, इसलिए वो मॉड ऑपरेशन यहाँ पे लिखा गया है। देन बाकी के जो रेस्ट ऑफ द ऑपरेशन है अपन इसको एक एक करके आगे देखेंगे। तो चूंकि अभी मैंने आपसे बात की कि यहाँ पे अपन बैक ट्रैकिंग यूज करते हैं, तो हमने लगभग लगभग पूरा पाथ जनरेट कर लिया। अब जब पाथ जनरेट कर लिया और हम नोड नंबर फाइव पे थे गिवन ग्राफ में, तो बैक ट्रैकिंग करके हमको कहाँ जाना था, फाइव से वापस फोर पे, यानी कि ऑब्वियस है। अब अपन इस कंप्यूटर ऑपरेशन में क्या करेंगे, ये जो लास्ट वैल्यू थी फाइव की, इसको एक फिर से हम एक बार मॉड ऑपरेशन इस पे परफॉर्म करेंगे, यानी कि एक तरह से देखा जाए तो हम इसमें इंक्रीमेंट करेंगे। तो नॉर्मली जब हम इंक्रीमेंट की बात कर रहे हैं, इट मीन्स हम मॉड ऑपरेशन सिक्स के साथ परफॉर्म कर रहे हैं। तो जब हम सिक्स के साथ में फाइव को इंक्रीमेंट करते हैं तो क्या हुआ, सिक्स हो गया, और सिक्स के साथ में जब हम सिक्स का मॉड ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ज़ीरो। और जैसे ही यहाँ पे ज़ीरो आया, डेफिनेटली जैसे ज़ीरो आ जाता है, चूंकि हम जानते हैं कि हमारे गिवन ग्राफ में वर्टेक्स ज़ीरो तो कोई है ही नहीं, तो हमें बैक ट्रैक करके जाना पड़ेगा। बैक ट्रैक करके जब हम जाते हैं तो हम आते हैं प्रीवियस वन पे, दैट इज़ फोर। फोर के पास जब आते हैं तो अब हमको फोर को इंक्रीमेंट करना पड़ेगा। तो जब फोर को हम इंक्रीमेंट करते हैं तो हमें मिलता है फाइव, ये नई वैल्यू हमको फोर की जगह पे फाइव मिल गई।
फिर भी हमको चेक करना पड़ेगा क्या 3 to 5 कोई पाथ एग्जिस्ट करता है। हमने अपनी एडजेंसी मैट्रिक्स में देखा कि क्या थर्ड रो से फिफ्थ कॉलम की वैल्यू 1 है। यस, पाथ एग्जिस्ट करता है। अगर पाथ एग्जिस्ट करता है तो हमने 3 से 5 को आप ग्राफ में देख सकते हैं, 3 से 5 को हमने नोड को ऐड ऑन कर दिया। फिर जब यहाँ पे 5 नई वैल्यू चेंज हो गई तो हम अगले वाले पे जाएंगे, हम फिर से इंक्रीमेंट करके अगली पोजीशन पे जाएंगे एरे के। जब अगली पोजीशन पे जाएंगे जहाँ पे वैल्यू 0 थी, अब इसमें इंक्रीमेंट होगा, तो इंक्रीमेंट होगा तो 0 के बाद 1, देन 2, देन 3, देन 4, देन 5। हम देखते हैं कौन सी वैल्यू यहाँ आ सकती है। क्या 1 पॉसिबल है? नहीं, 1 पॉसिबल नहीं है क्योंकि ऑलरेडी 1 विजिटेड है। क्या 2 पॉसिबल है? 2 भी पॉसिबल नहीं क्योंकि विजिटेड है। क्या 3 पॉसिबल है? 3 भी पॉसिबल नहीं क्योंकि 3 विजिटेड है। क्या 4 पॉसिबल है? यस ऑफ कोर्स, 4 की पॉसिबिलिटी है क्योंकि अभी तक वो विजिट नहीं हुआ है। फिर हमें क्या देखना है? क्या 5 to 4 पाथ एग्जिस्ट करता है? अगर 5 to 4 पाथ एग्जिस्ट करता है हम उसको ऐड ऑन कर देंगे। हमने देखा यस ऑफ कोर्स 5 to 4 पाथ एग्जिस्ट करता है, यानी फिफ्थ रो के फोर्थ कॉलम की वैल्यू 1 है। हमने उसको ऐड कर दिया ग्राफ में हमारे। अब हमने सारे वर्टेक्स को एग्जैक्टली वंस विजिट कर लिया है। नाउ वी विल चेक, क्या 4 to 1 डायरेक्ट पाथ है, यानी कि फोर्थ रो के फर्स्ट कॉलम की वैल्यू क्या 1 है? हमने देखा फोर्थ रो के फर्स्ट कॉलम की वैल्यू तो 0 है, यानी देर इज नो डायरेक्ट कनेक्शन, देर इज नो डायरेक्ट पाथ फ्रॉम 4 to 1। दैट्स वाई ग्राफ एरे की वैल्यू फिल होने के बावजूद ये हैमिल्टोनियन साइकिल जनरेट नहीं करता है, और अगर नहीं करता है तो हम इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, और इंक्लूड नहीं करेंगे तो हमने देखिए यहाँ क्रॉस का निशान लगा रखा है। ऐसा करने पे क्या है हमारे पास में कि हम 5 से वापस कहाँ जाएंगे, 4 से कहाँ जाएंगे, बैक ट्रैकिंग करके 5 पे जाएंगे। क्या 5 से कोई अनदर पॉसिबिलिटी है? नहीं है, तो हम वापस 3 पे जाएंगे। 3 की सारी पॉसिबिलिटी तो हमने ऑलरेडी चेक कर ली है, तो हम वापस बैक ट्रैक करके कहाँ जाएंगे? 2 पे जाएंगे। इस काम को हम इस गिवन प्रोसेस में कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। चलिए दिखाने का प्रयास करता हूँ, इसको क्रॉस करते हैं। चलिए तो यहाँ पे मैं पहले आपको एक रफली आइडिया दे दूँ। जब यहाँ पे 4 आ गया था वैल्यू, तो यार 4 से तो हमें सोल्यूशन मिला नहीं क्योंकि कोई पाथ ही एग्जिस्ट नहीं करता था 4 से 1, तो हमको 4 को फिर से इंक्रीमेंट करना पड़ेगा। तो जब हमने 4 को इंक्रीमेंट किया तो यहाँ वैल्यू हो गई 5, लेकिन 5 ऑलरेडी विजिटेड था, तो डेफिनेटली एक बार फिर से इंक्रीमेंट करना पड़ेगा। मॉड ऑपरेशन लगा हुआ है इसलिए नेक्स्ट इंक्रीमेंट में वैल्यू हो जाएगी 0। तो पहली पोजीशन पे आ जाए, सॉरी लास्ट पोजीशन पे आ जाएगा आपका 0। तो जब लास्ट पोजीशन पे 0 आ गया तो अब 0 तो कोई नोड है ही नहीं है, तो दैट्स वाई आप प्रीवियस वन पे आओगे। प्रीवियस वन पे ऑलरेडी वैल्यू क्या है आपकी? 5 है। अब ऑब्वियस है 5 से तो आपको सोल्यूशन मिला ही नहीं, तो दैट्स वाई आपको 5 को भी इंक्रीमेंट करना है। तो जब 5 को इंक्रीमेंट करोगे तो हो जाएगा 6। मॉड ऑपरेशन लगा हुआ है तो आपको वंस अगेन वैल्यू मिल जाएगी 0। तो इस सेकेंड सेकेंड लास्ट पोजिशन पर भी वैल्यू आ गई 0। इट मीन्स वंस अगेन यू हैव टू बैक ट्रैक। आप प्रीवियस वन पे जाओगे जहाँ पे क्या लिखा हुआ है? 3 लिखा हुआ है। इट मीन्स अब इस 3 को आपको इंक्रीमेंट करना है। दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए यहाँ पे ये आपने इंक्रीमेंट किया, ये आप एरे में देखिए, तो आपने 3 को इंक्रीमेंट कर दिया, 4 कर दिया। अब आपको चेक करना पड़ेगा क्या 2 से 4 पाथ एग्जिस्ट करता है। हमने देखा भाई 2 से 4 तो कोई पाथ एग्जिस्ट करता ही नहीं है, यानी 4 राइट वैल्यू नहीं है यहाँ पे। तो फिर से 4 को आप इंक्रीमेंट किए तो 4 से जगह पे आपको क्या मिल गया? 5 मिल गया। अब आपको देखना क्या 2 से 5 पाथ एग्जिस्ट करता है। यस ऑफ कोर्स, हमने देखा सेकंड रो के फिफ्थ कॉलम की वैल्यू 1 है, पाथ एग्जिस्ट करता है, तो दैट्स वाई 2 to 5 आप पाथ जनरेट कर दोगे। आपने देखा 2 to 5, देखिए ग्राफ में देखिए आपने पाथ जनरेट कर रखा हुआ है। देन लेटर ऑन अगली पोजीशन पे जाओगे, अगली पोजीशन पे वैल्यू को 0 थी तो उसको इंक्रीमेंट करोगे, 1 से इंक्रीमेंट होगा, पॉसिबल नहीं है ऑलरेडी। 2 से इंक्रीमेंट करोगे, पॉसिबल नहीं क्योंकि है ऑलरेडी। 3 पॉसिबल हो सकता है क्योंकि 3 अभी तक विजिट नहीं हुआ है, तो दैट्स वाई अब आपको चेक करना है क्या 5 to 3 पाथ एग्जिस्ट करता है। हमने देखा यस ऑफ कोर्स यार 5 to 3 पाथ एग्जिस्ट करता है, तो अब 5 to 3 पाथ एग्जिस्ट करता है, हमने उसको एड ऑन कर दिया। देखिए आप ग्राफ में 5 to 3 पाथ है। अब नेक्स्ट पोजीशन पे वैल्यू चेंज करनी है। जब नेक्स्ट पोजीशन पे वैल्यू चेंज करोगे तो 0, 1, 2, 3 ये तीनों वैल्यू हैं, तो नेक्स्ट इंक्रीमेंट 4। अब अपन को देखना क्या 3 to 4 पाथ एग्जिस्ट करता है। यस ऑफ कोर्स पाथ एग्जिस्ट करता है, तो हमने उसको भी ग्राफ में एड ऑन कर दिया। देखिए इट मीन्स हमारी फर्स्ट कंडीशन तो हो गई कंप्लीट कि सारे के सारे नोड एग्जैक्टली वंस विजिट हो गए। अब हमें ये देखना है कि क्या 4 से 1 डायरेक्ट पाथ है, क्या फोर्थ रो के फर्स्ट कॉलम की वैल्यू 1 है। यहाँ पे देखा हमने 0 है, पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है, यानी वंस अगेन इसको प्रिंट नहीं किया जाएगा, इस सारे को प्रिंट नहीं किया जाएगा, और बैक ट्रैकिंग करनी होगी। जब बैक ट्रैकिंग करनी होगी तो हम 4 से बैक ट्रैक करके 3 पे जाएंगे। क्या 3 के पास कोई अदर ऑप्शन है? तो डेफिनेटली 1, 2, 5, 3 विजिट हो चुके हैं, कोई ऑप्शन नहीं है।
तो दैट्स वाई बैक ट्रैक करके जाओगे 5 पे। जब 5 पे आप बैक ट्रैक करोगे तो 1, 2, 5 दो ऑप्शन मिलते थे आपके पास, 3 और 4। 3 में तो आंसर मिला नहीं। यस ऑफ कोर्स अनदर ऑप्शन है 4 वाला। देखते हैं कैसे ये काम होगा, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए मैंने पहले, आप यहाँ इस एरे को देख लीजिए, तो जब आपको 4 में आंसर नहीं मिला यहाँ पे तो डेफिनेटली फिर से इंक्रीमेंट होगा, तो क्या हो जाएगा ये इंक्रीमेंट होके 4, 5 हो जाएगा। लेकिन 5 तो ऑलरेडी वेस्टेड है, तो अगर 5 ऑलरेडी वेस्टेड है तो फिर से इंक्रीमेंट होगा, तो यहाँ हो जाएगा 0। 0 हो गया, इट मीन्स आपको बैक ट्रैक करना पड़ेगा, 3 वाली पोजिशन पे आना पड़ेगा। थर्ड वाली पोजिशन पे आओगे तो यस ऑफ कोर्स 3 को इंक्रीमेंट करके आप 4 कर सकते हो, और चेक करना पड़ेगा क्या 5 से 4 पाथ एग्जिस्ट कर रहा है। यहाँ कर रहा है, इट मीन्स ये काम हम आगे करेंगे। दिखाता हूँ मैं कैसे करेंगे। वही जैसा मैंने कहा कि लास्ट वाले पोजिशन पे वैल्यू 0 हो गई, देन सेकंड लास्ट पोजीशन पे 3 से इंक्रीमेंट करके वैल्यू 4 हो गई। अब क्या 5 से 4 पाथ एग्जिस्ट करता, हमने देखा 5th रो के 4th कॉलम की वैल्यू 1 है, यस पाथ एग्जिस्ट करता है, हमने उसको एड ऑन कर लिया। ग्राफ में देखिए 5 to 4 पाथ आपका एड ऑन हो गया। देन लास्ट वाली पोजीशन पे फिर से आ जाएंगे, फिर से वैल्यू इंक्रीमेंट होगी, 1, 2 वैल्यू आएगी नहीं क्योंकि ऑलरेडी विजिटेड है। 3 पॉसिबल है क्योंकि 3 विजिटेड नहीं है। तो अब हमको देखना है क्या 4 से 3 पाथ एग्जिस्ट करता है, हमने देखा 4th रो के 3rd कॉलम की वैल्यू यस ऑफ कोर्स 1 है, पाथ एग्जिस्ट करता है, हमने 4 से 3 को भी ऐड कर दिया। पहली कंडीशन सेटिस्फाइड, ऑल वर्टाइसेस हैज़ बीन विजिटेड एग्जैक्टली वंस। नाउ वी विल नीड टू चेक आउट वेदर इज देयर एनी डायरेक्ट पाथ फ्रॉम 3 to 1। इट मीन्स 3rd रो एंड 1st कॉलम की वैल्यू क्या 1 है, 3rd रो एंड 1st कॉलम की वैल्यू 1 है, इट मीन्स देयर इज अ डायरेक्ट कनेक्शन। दैट्स वाई आई कैन से दैट हेयर वी हैव फाउंड दी हैमिल्टोनियन साइकिल। अब ये एरे प्रिंट हो जाएगा, और हमने देखिए यहाँ नीचे राइट का निशान भी लगा रखा है, 1 to 2, 2 to 5, 5 to 4 and 4 to 3 एक पाथ क्रिएट हो गया, ये अनदर हैमिल्टोनियन साइकिल है। चलिए अब अपन इसकी सबसे पहले एल्गोरिथम पे वापस आ जाते हैं, और एल्गोरिथम पे मैं बताता हूँ। तो जैसा जो मॉड ऑपरेशन है ऊपर आपका, ये मॉड ऑपरेशन इसने क्या किया आपको, ये बता रहा है कि वो जो वैल्यूज़ हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5 ये सारी वैल्यूज़ जनरेट हो रही हैं। देन यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि जो हमारे ग्राफ है उसमें एक्स के माइनस 1 और एक्स के इज़ नॉट इक्वल्स टू 0 तभी ये टास्क परफॉर्म करेंगे। इट मीन्स हम अगर किसी वर्टेक्स 2 पे खड़े हैं तो उसके प्रीवियस वर्टेक्स से भी पाथ होना जरूरी है, तब तो आप आगे वाला पाथ कंटिन्यू कर पाओगे। तो पहले आप ये देखो कि प्रीवियस वर्टेक्स के बीच में पाथ है कि नहीं, ये हमारी चेकिंग के लिए यहाँ पे एक कंडीशन लगी हुई है। फिर जब अपन यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट में आते हैं, तो यहाँ पे हमने देखा कि ये इफ़ की के लेस देन एन वाली जो कंडीशन लगी हुई है, तो दो कंडीशन है, या तो हमारे सारे वर्टाइसेस अभी कवर हो चुके हैं तो के इक्वल्स टू एन हो जाएगा, और अभी नहीं हुए हैं तो लेस देन एन होगा। दूसरी चीज़ हमारा, जब हम अगर सारे नोड को विजिट कर चुके होंगे तो जी एक्स एन यानी जो लास्ट नोड है और X1 यानी इन दोनों के ये जो हमारी मैट्रिक्स है जी, यहाँ पे हमने मैट्रिक्स का नाम जी रखा हुआ है, तो लास्ट नोड और फर्स्ट नोड के बीच में वैल्यू 0 नहीं होनी चाहिए। इट मीन्स इन दोनों लास्ट रो एंड फर्स्ट कॉलम में जो वैल्यू है दैट मस्ट बी 1, देन ओनली आप यू नो पाथ क्रिएट कर सकते हो। तो ये सारी कंडीशन यहाँ पे चेक हो रही हैं। एट लास्ट हम इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं। एक्चुअल में हम कर क्या रहे हैं इस गिवन ग्राफ में, हमारे पास में 5 स्पेस है, यहाँ ऊपर आप देख रहे हो 5 ब्लैंक स्पेस हैं। इस 5 ब्लैंक स्पेस में हमको डिफरेंट कॉम्बिनेशंस लगाने हैं और हैमिल्टोनियन साइकिल जनरेट करनी है। तो चूंकि हम क्या कर रहे हैं कि पहली पोजीशन तो हमने फिक्स कर दी कि भाई पहला स्टार्टिंग वर्टेक्स हमारा 1 है, पहली पोजीशन फिक्स है, यानी हम जो ऑपरेशन यानी जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन फाइंड आउट कर रहे हैं वो रेस्ट ऑफ दी 4 पोजीशन के लिए कर रहे हैं, और अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ की वहाँ वैल्यू लिखते हैं, मतलब यू नो नोड क्रिएट करते हैं, फिर हम देखते हैं क्या हैमिल्टोनियन साइकिल बनी या नहीं बनी। इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, रेस्ट ऑफ दी 4 प्लेसेस में अलग अलग कॉम्बिनेशन पुट कर रहे हैं, तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी डेफिनेटली 4 का फैक्टोरियल होगा। कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं 4 खाली प्लेसेस पे, 4 फैक्टोरियल पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। इट मीन्स अगर मैं इसको कंक्लूड करूँ कि हमारे पास में 5 वर्टेक्स थे और हमने पॉसिबल कॉम्बिनेशन निकाले 4 के, और उसके जो पॉसिबिलिटी बनी वो 4 फैक्टोरियल बनी, इट मीन्स अगर नंबर ऑफ नोड हमारे पास में एन है तो एन माइनस 1 का फैक्टोरियल, इतने पॉसिबल कॉम्बिनेशन हम निकाल रहे हैं। तो किसी भी एन के फैक्टोरियल की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है उसका जो अपर बाउंड होता है, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट इज एन टू द पावर एन एक्सपोनेंशियल टाइम। सो बिग ओ ऑफ एन टू द पावर एन दैट वुड बी द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ गिवेन
graph. So now it's all about from my side, and thank you.